बहुत रात हो चुकी है, तो मैं वॉक करने के लिए पार्क में आया हूँ और यहाँ पे बहुत बारिश हुई है, इसलिए सब जगह पानी पानी है। फ्रेंड्स, तो अभी क्लाइमेट बहुत अच्छा है, पर रेनी सीजन मतलब जब रेन हुई थी तो यहाँ पे पानी। तो फ्रेंड्स, वॉक करने का बहुत मज़ा आ रहा है मुझे, क्योंकि यहाँ पे क्लाइमेट भी बहुत अच्छा है। तो फ्रेंड्स, मैं भी ढंग से वॉक नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि पार्क में बहुत ही पानी है, ये देखिए। फ्रेंड्स, तो मुझे लगता है कि बारिश फिर बन गई है, लगता है बारिश लगने वाली है, तो हमें अभी आगे चलना चाहिए। गर्मी लग रही है और कुछ ठंडा ले लेते हैं, आइसक्रीम कुछ ठंडा।